Dear students, I, Amol Sharma, teacher from Department of School Education, Jammu, welcome you all in DSEJ teleclasses. Students, today we will continue our first lesson of chemistry, that is chemical reactions and equations. Students, in our previous lecture, we studied the various types of chemical reaction. In that lecture, we studied combination reactions, decomposition reactions, and displacement reactions. Now today, we will continue the types of chemical reaction, and our very next type of chemical reaction is double displacement chemical reaction. Now students, before starting this double displacement chemical reaction, let us first recapitulate our displacement reaction. Now we studied that displacement reactions are those chemical reactions in which more reactive element displaces less reactive element from itself. कि जिसमें ज्यादा reactive जो element है वो कम reactive element को उसके salt से उसके compound से displace करता है. हमने एक example ली थी कि we put an iron nail in the solution of copper sulfate. Solution जो copper sulfate का था वो blue color का था, हमने उसमें iron nail डाला. So iron being more reactive than copper displaces copper from copper sulfate solution and hence the solution become ferrous sulfate. So in those reactions an element displaces other element from a salt. So the reactants were a single element and a compound. But here in double displacement reactions two compounds are taken and there are two displacements. So those reactions in which two ionic compounds in the solution means the compounds they must be in solution form, they must be a solution. So two ionic compounds in solution react by exchange of their ions to form new compounds. So double displacement reaction mein kya hota hai ki do compound apne ions ko kya karte hain, mutually exchange karte hain, aur mutually exchange karne pe wo kya karte hain, ek naya element jo hai wo bana dete hain, naya compound banta hai. Ab yahan pe aap रिएक्शन देखें, हमने यहाँ पे एक एग्जांपल ली हुई है. वी हैव टू सॉल्यूशंस, वन इज ऑफ सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन और दूसरा है हमारे पास सोडियम क्लोराइड का सॉल्यूशन. दोनों एक्वस सॉल्यूशंस है. एक्वस सॉल्यूशन मींस सॉल्यूशन इन वाटर. अब यहाँ पे हमारे पास दो कंपाउंड है. अब क्या होगा कि यहाँ पे आयन्स का म्यूचुअल एक्सचेंज होगा. सिल्वर नाइट्रेट से सिल्वर जो है वो चला गया यहाँ पे क्लोरीन के साथ और सोडियम जो है वो यहां से आ गया किसके साथ, नाइट्रेट के साथ. सो पॉजिटिव आयन इज एक्सचेंज विद द पॉजिटिव आयन, सो सिल्वर इज एक्सचेंज विद द सोडियम. या हम ये कह सकते हैं कि नाइट्रेट यहां से सोडियम के साथ चला गया और क्लोरीन जो है वो सिल्वर के साथ आ गया. सो देयर इज द एक्सचेंज ऑफ आयन. पॉजिटिव आयन इज एक्सचेंज विद द पॉजिटिव आयन, नेगेटिव आयन इज एक्सचेंज विद द नेगेटिव आयन. सो आयंस की एक्सचेंज होने पे हमारे पास दो कंपाउंड्स बन गए, सिल्वर क्लोराइड एंड सोडियम नाइट्रेट. सोडियम नाइट्रेट इज एक्वस सॉल्यूशन. अब यहां पे आप सिल्वर क्लोराइड के साथ आप देख सकते हो वी हैव ए डाउनवर्ड एरो. तो हमने कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ केमिकल रिएक्शन में देखा था कि जो डाउनवर्ड एरोज होते हैं दे रिप्रेजेंट्स द प्रेसिपिटेट्स, पीपीटी. प्रेसिपिटेट्स क्या होते हैं, दीज आर द इनसॉल्युबल सब्सटेंसेस formed during the reaction. कि अगर reaction के दौरान कोई insoluble substance बन जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं, precipitate. तो यहाँ पे हमने देखा कि silver nitrate और sodium chloride ने आपस में ions को exchange किया और नए compound बनाए. कौन से, silver chloride और sodium nitrate. So two compounds exchange their ions. So such reactions are called as double displacement reactions. सो स्टूडेंट्स, आई थिंक कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस जो है वो क्या होती हैं. नाउ डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस को ही अगर हम आगे कंटिन्यू करें, सो वी हैव प्रेसिपिटेशन रिएक्शंस. तो प्रेसिपिटेशन रिएक्शन जो हैं ये भी क्या है, एक डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस ही हैं. अब प्रेसिपिटेशन रिएक्शंस कब हम डबल डिस्प्लेसमेंट को प्रेसिपिटेशन कहेंगे, सो सम कंडीशंस आर देयर. एक तो पहली चीज कि जो भी हम प्रेसिपिटेशन रिएक्शन में जो सॉल्यूशन रिएक्ट करते हैं दे मस्ट बी एक्वस सॉल्यूशन, मींस द सॉल्यूशन मस्ट बी फॉर्मड इन वाटर. सो दोज रिएक्शंस इन विच एक्वस सॉल्यूशन ऑफ टू कंपाउंड्स ऑन मिक्सिंग रिएक्ट्स टू फॉर्म एन इनसॉल्युबल कंपाउंड विच सेपरेट्स एज ए सॉलिड आर कॉल्ड एज प्रेसिपिटेशन रिएक्शंस.
सो प्रेसिपिटेशन रिएक्शंस में दो एक्वस सॉल्यूशन रिएक्ट करेंगे और एक इनसॉल्युबल कंपाउंड बनाएंगे। अब हमने पीछे रिएक्शन की, वहां पे सिल्वर क्लोराइड के प्रेसिपिटेट बने, यहाँ पे भी हम प्रेसिपिटेट्स की बात कर रहे हैं, तो इट डजंट मीन कि सारे के सारे डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन जो है वो प्रेसिपिटेशन ही होंगी, कि हर रिएक्शन में इनसॉल्युबल कंपाउंड ही बनेगा। सम रिएक्शन आर देयर विच आर डबल डिस्प्लेसमेंट बट नो इनसॉल्युबल सब्सटेंसेस आर फॉर्म, तो हम वो भी एग्जाम्पल के तौर पर देखेंगे आगे। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं प्रेसिपिटेशन रिएक्शन की, तो अगर रिएक्शन के दौरान दो एक्वस सॉल्यूशन को अगर हम मिक्स करते हैं, वो रिएक्ट करेंगे और अगर कोई इनसॉल्युबल सब्सटेंस बनाते हैं, सो सच रिएक्शंस आर कॉल्ड एज प्रेसिपिटेशन रिएक्शंस। अब आप यहाँ पे आप नीचे डायग्राम में देखो कि वी आर मिक्सिंग टू क्लियर ट्रांसपेरेंट सॉल्यूशंस, हमारे पास बीकर में दो ट्रांसपेरेंट सॉल्यूशन है। अब ये सॉल्यूशन क्या क्या है, एक है हमारे पास बेरियम क्लोराइड का सॉल्यूशन और दूसरा है हमारे पास सोडियम सल्फेट का सॉल्यूशन, दोनों एक्वस सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन इन वाटर, तो दोनों ये क्लियर है, लेकिन जब हम मिक्स करते हैं तो दे रिएक्ट टू फॉर्म अ व्हाइट इनसॉल्युबल सब्सटेंस। अब यहाँ पे देख सकते हो कि व्हाइट इनसॉल्युबल सब्सटेंस बन रहा है, दैट व्हाइट इनसॉल्युबल सब्सटेंस इज द प्रेसिपिटेट्स ऑफ बेरियम सल्फेट। वो किसके प्रेसिपिटेट्स बन रहे हैं, बेरियम सल्फेट के, विच आर व्हाइट इन कलर। तो यहाँ पे डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो रही है कि बेरियम क्लोराइड से बेरियम जो है वो किसके साथ चला गया, सल्फेट के साथ, और सोडियम जो है वो किसके साथ आ गया, क्लोरीन के साथ। तो बेरियम ने सल्फेट के साथ जाके क्या किया, बेरियम सल्फेट बनाया, और सोडियम ने क्लोरीन के साथ बनाया सोडियम क्लोराइड। सो सोडियम क्लोराइड इज सॉल्युबल इन वाटर बट बेरियम सल्फेट इज इनसॉल्युबल इन वाटर, एज सच इट इज ए प्रेसिपिटेट एंड सच रिएक्शंस आर कॉल्ड एज प्रेसिपिटेशन रिएक्शंस। सो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, यहां पे एक्सचेंज ऑफ आयंस हो रहा है, दो कंपाउंड्स आपस में म्यूचुअली आयंस को एक्सचेंज कर रहे हैं और आयन एक्सचेंज करने के बाद जो हमें कंपाउंड मिले उसमें से एक कंपाउंड जो था वो इनसॉल्युबल था, वो क्या हो गया, प्रेसिपिटेट। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि बेरियम सल्फेट के प्रेसिपिटेट जो है वो व्हाइट कलर के बन रहे हैं। आपने नाइन्थ में भी ये प्रैक्टिकल किया होगा इनकेस अपने स्कूल में, कि वहां पे ये एक्टिविटी थी हमारे पास कि बेरियम क्लोराइड और सोडियम सल्फेट की रिएक्शन का। सो बेरियम क्लोराइड का हमें ट्रांसपेरेंट कलर कलरलेस सोल्यूशन मिलता है, सोडियम सल्फेट का कलरलेस सोल्यूशन है, but on mixing them we get the white precipitates of barium sulfate. So such reactions in which there is the precipitation formation mean insoluble substance banta hai, to aisi reactions ko hum kya kehte hain, precipitation reactions. Ab hum iske baad aage examples dekhte hain ki yahan pe insoluble substance nahi ban raha hai. So such of example of such reactions are the neutralization reactions. So reaction between an acid and a base is called as neutralization reaction. Acid और base की reaction को हम क्या कहेंगे, neutralization reaction. अब usually क्या होता है कि acid और base react करने पे जो compound बनता है that is salt और water, usually वो हम कह सकते हैं कि salt एक neutral compound है. But although हम आगे acid base salt में lesson में पढ़ेंगे कि acidic salts भी होते हैं, basic salt भी हैं, neutral salt भी हैं, वो in general notion में हम ये कहते हैं कि salts are the neutral. Water is neutral. So such reactions are called as a neutralization reactions. अब आप यहाँ पे देखो हमारे पास दो aqueous solution है, हमारे पास mean base है, तो base तभी अपना character show करेगा जब वो water में होगा, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं aqueous की sodium hydroxide आ गया और ये भी हमारे पास क्या आ गया, HCl dissolved in water, तभी acid होगा। तो यहाँ पे क्या कर रहे हैं, यहाँ पे भी double displacement हो रही है, सोडियम यहां से किसके साथ चला गया, क्लोरीन के साथ, और हाइड्रोजन किसके साथ आ गया, वाटर के साथ। तो एज अ रिजल्ट क्या बना, सोडियम क्लोराइड एंड वाटर, एंड सोडियम क्लोराइड इज सॉल्युबल इन वाटर, सो नो प्रेसिपिटेशन इज देयर, नो इनसॉल्युबल सब्सटेंस इज देयर, सो इट इज नॉट नेसेसरी दैट एवरी डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन इज ए प्रेसिपिटेशन रिएक्शन। तो बिना प्रेसिपिटेट्स के भी डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो सकती हैं, एग्जाम्पल आपके सामने आ गई न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। तो आप फिगर में देख सकते हो नीचे हमारे पास HCl और एसिड है और सोडियम हाइड्रोक्साइड बेस है, दोनों को हमने मिक्स किया तो वी गेट द सॉल्यूशन ऑफ सोडियम क्लोराइड इन वाटर। सो सच रिएक्शन इज अगेन इट इज ए डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन एंड पर्टिकुलर नेम ऑफ एसिड एंड बेस रिएक्शन आर द न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। सो दिस इज ऑल अबाउट अवर डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। सो आई थिंक आपको इस समय में आ गया होगा कि डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या होती है। नाउ After that, moving to the next part of chemical reaction, that is, we do have redox reaction. Redox. Redox basically दो word का बना हुआ है, red and ox. Red mean reduction and ox mean oxidation.
So redox reactions are those reactions in which reduction and oxidation occur simultaneously. कि रिडक्शन और ऑक्सीडेशन दोनों एक साथ हो रहे हैं, तो हम बात करें कि रिडक्शन है क्या। बेसिकली रिडक्शन क्या होता है, इट इज द एडिशन ऑफ हाइड्रोजन और रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन। कि हम किसी सब्सटेंस में हाइड्रोजन को ऐड कर रहे हैं या वहां से ऑक्सीजन को रिमूव कर रहे हैं, देन इट इज द रिडक्शन। एंड ऑक्सीडेशन मीन एडिशन ऑफ ऑक्सीजन और रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, कि ऑक्सीजन को ऐड कर रहे हैं या हाइड्रोजन को रिमूव कर रहे हैं। सो दिस इज इन टर्म्स ऑफ ऑक्सीजन एंड हाइड्रोजन। Although we have another definition for reduction and oxidation in terms of electrons, जो आप higher classes में पढ़ेंगे, तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमारे syllabus में है addition of in terms of redox reaction in terms of hydrogen and oxygen. So reduction mean addition of hydrogen and removal of oxygen, and oxidation mean addition of oxygen or removal of hydrogen. So redox reaction में oxidation और reduction reactions जो हैं वो दोनों क्या होती हैं, एक साथ होती हैं। स्टूडेंट्स, हम रिडॉक्स रिएक्शन की एग्जाम्पल लेके हम आप और ज्यादा हम इसको देखते हैं कि किस तरह से ये रिएक्शंस हो रही हैं। लेट अस टेक एन एग्जाम्पल। हमारे पास जो है एक एग्जाम्पल लेते हैं हम, वी हैव जिंक ऑक्साइड, इट रिएक्ट्स विद कार्बन। सो हमारे पास दो हमने सॉलिड्स ले लिए, कार्बन और जिंक ऑक्साइड। तो जिंक ऑक्साइड रिएक्ट्स विद कार्बन टू फॉर्म जिंक एंड कार्बन मोनोऑक्साइड। तो यहां पे हमारे पास जो है जिंक इज सॉलिड और ये हमारे पास कार्बन मोनोऑक्साइड आ गई गैस। तो हमारे पास एक रिएक्शन है यहाँ पे, हम अब हम देखते हैं कि यहाँ पे रिडॉक्स रिएक्शन है या नहीं है। अब यहाँ पे अगर आप देखो कि जिंक ऑक्साइड रिएक्ट्स विद कार्बन टू फॉर्म जिंक एंड कार्बन मोनोऑक्साइड, तो यहां पे जिंक ऑक्साइड से क्या बन गया, जिंक। सो देयर इज द रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन। तो जिंक ऑक्साइड से जिंक बना है तो रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन है, तो इसका मतलब यहां पे क्या हो रहा है, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन मीन रिडक्शन। रिडक्शन क्या होता है, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन और रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन। कार्बन से क्या बन गया, कार्बन मोनोऑक्साइड। सो हियर ऑक्सीजन इज एडेड टू कार्बन, तो कार्बन का क्या हो गई, ऑक्सीडेशन। So in this reaction, reduction and oxidation, they both go continuously. दोनों एक साथ हो रही हैं। So such reactions in which oxidation and reduction occur simultaneously are called as redox reaction. अब redox reaction में कई बार हमें आता है substance को identify करना। कौन से substance को identify करना, जैसे कई बार हमें आता है कि identify the substance ऑक्सीडाइज्ड, और आ सकता है सबस्टांस रिड्यूस्ड, वन मोर इज देयर दैट इज आइडेंटिफाई करने को आ सकता है हमें इस रिएक्शन में, दैट फाइंड आउट द ऑक्सीडाइजिंग एजेंट एंड आल्सो फाइंड आउट द रिड्यूसिंग एजेंट। अब हमें इस रिएक्शन में ये चार सब्सटेंस हमें फाइंड आउट कर रहे हैं। नो स्टूडेंट्स, कीप वन थिंग इन माइंड दैट ऑल दीज फोर सब्सटेंसेस आर इन रिएक्टेंट पार्ट ऑफ द रिएक्शन। ये रिएक्टेंट्स में है। प्रोडक्ट्स जो हैं, प्रोडक्ट्स की अगर हम बात करें, दे विल ओनली हेल्प अस टू आइडेंटिफाई कि किस सब्सटेंस का क्या हो रहा है। ये चारों के चारों कहां पे है, रिएक्टेंट्स में। अब कैसे रिएक्टेंट्स में हम इनको देख लेते हैं। जैसे लिखा है सब्सटेंस ऑक्सीडाइज्ड, सब्सटेंस ऑक्सीडाइज्ड मतलब ऑक्सीडेशन किसकी हुई। अब यहां पे हाइड्रोजन नहीं है हमारे पास, तो इन टर्म्स ऑफ ऑक्सीजन की हम बात करेंगे, तो ऑक्सीडेशन का मतलब हो गया एडिशन ऑफ ऑक्सीजन। तो किस में ऑक्सीजन ऐड हुई, कार्बन में। कैसे पता चला, क्योंकि कार्बन से क्या बन गया, कार्बन मोनोऑक्साइड, इट मींस ऑक्सीजन इज एडेड टू इट। So carbon is the substance oxidized. Substance reduced, तो reduced का मतलब हो गया removal of oxygen. तो removal of oxygen किस में से oxygen remove हुई, zinc oxide से। कैसे पता चला, क्योंकि zinc oxide से क्या बन गया है, zinc. It means substance reduced is zinc oxide. No oxidizing agent. एजेंट का मतलब हो गया, जैसे हम कई बार इंश्योरेंस करवाते हैं, हम कहते हैं LIC एजेंट है कि हमारा इंश्योरेंस करेगा, जो इंश्योर करेगा। तो
ऐसे ही यहाँ पे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गया, मतलब जो ऑक्सीडेशन कर रहा है। ऑक्सीडेशन करने का मतलब कि जिस सब्सटेंस की ऑक्सीडेशन हुई है, यहाँ पे जिसको ऑक्सीजन मिली है उसको ऑक्सीजन दी किसने, ऑक्सीडेशन किसकी हुई, कार्बन की। इस कार्बन को ऑक्सीजन दी किसने, जिंक ऑक्साइड ने। जिंक ऑक्साइड नहीं होता तो इसको ऑक्सीजन नहीं मिलनी थी। सो इट मीन्स ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इज जिंक ऑक्साइड। रिड्यूसिंग एजेंट, रिडक्शन किसकी हुई है, जिंक ऑक्साइड की। तो जिंक ऑक्साइड की रिडक्शन का मतलब इसमें से ऑक्सीजन निकाल ली किसी ने, किसने ले ली, तो इससे ऑक्सीजन किसने ली, कार्बन ने। कार्बन नहीं होता तो यहां पे रिएक्शन में से ऑक्सीजन कौन लेता, तो यहां से इसकी ऑक्सीजन लेने वाला कौन है, कार्बन है। तो रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन फ्रॉम जिंक ऑक्साइड इज बिकॉज ऑफ द कार्बन, तो कार्बन इज द रिड्यूसिंग एजेंट। सो ऑल दीज आर इन रिएक्टेंट्स। सो रिडॉक्स रिएक्शंस क्या हो गई कि जिनमें ऑक्सीडेशन और रिडक्शन क्या होगा, साइमल्टेनियसली होगा। तो आपको इस रिएक्शन से समझ आ गया होगा कि ऑक्सीडेशन और रिडक्शन क्या होता है और कैसे हमें ऑक्सीडाइजिंग या रिड्यूसिंग सब्सटेंस को आइडेंटिफाई करना है। हम एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं ताकि आपको और आसानी से क्लियर हो जाए। हमारे पास रिएक्शन है हाइड्रोजन सल्फाइड गैस, इट रिएक्ट्स विद क्लोरीन गैस टू फॉर्म हाइड्रोजन क्लोराइड गैस एंड सल्फर। सो हम इसे बैलेंस कर लेते हैं। अब इस रिएक्शन में अगर हम देखें कि हमें देखना है कि ऑक्सीडेशन हो रही है कि रिडक्शन हो रही है और किस, कौन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, कौन ऑक्सीडाइजिंग सब्सटेंस है, तो उसे हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। अब अगर हम यहां पे देखें, सो हाइड्रोजन सल्फाइड से क्या बन गया, सल्फर। इसका मतलब यहां पे इसकी हाइड्रोजन जो है वो रिमूव हो गई, तो रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन इज ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन क्या होता है, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन और रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन। क्लोरीन में हाइड्रोजन ऐड हो गई तो बना हाइड्रोजन क्लोराइड। सो यहां पे क्या हो गया, रिडक्शन। सो अगेन इट इज एन एग्जाम्पल ऑफ रिडॉक्स रिएक्शन कि यहां पे ऑक्सीडेशन और रिडक्शन क्या हो रहे हैं, दोनों एक साथ हो रहे हैं। अब यहां पे अगर हमें सब्सटेंस आइडेंटिफाई करने हो, सब्सटेंस ऑक्सीडाइज्ड, सब्सटेंस रिड्यूस्ड, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट एंड रिड्यूसिंग एजेंट। तो स्टूडेंट्स, एज आई टोल्ड यू दैट ऑल दीज फोर सब्सटेंसेस आर इन रिएक्टेंट साइड्स। सो सब्सटेंस ऑक्सीडाइज्ड, तो यहां पे इन टर्म्स ऑफ हम हाइड्रोजन की बात कर रहे हैं, तो हाइड्रोजन रिमूव किससे हुई, हाइड्रोजन सल्फाइड से। कैसे पता चला, क्योंकि हाइड्रोजन सल्फाइड से क्या बन गया, सल्फर। तो इसका मतलब इसने हाइड्रोजन को रिमूव कर दिया। सो सब्सटेंस ऑक्सीडाइज्ड इज H2S। सब्सटेंस रिड्यूस्ड, रिडक्शन किसकी हुई, तो हाइड्रोजन को किसने लिया, कोई किसमें हाइड्रोजन ऐड हुई, क्लोरीन में, क्योंकि बना क्या, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हाइड्रोजन क्लोराइड। सो इट मीन्स सब्सटेंस रिड्यूस्ड इज क्लोरीन गैस। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कि हाइड्रोजन सल्फाइड से हाइड्रोजन को किसने रिमूव करवाया, तो किसने रिमूव कराया, क्लोरीन ने। सो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इज क्लोरीन। रिड्यूसिंग एजेंट, क्लोरीन को हाइड्रोजन दी किसने, इसकी रिडक्शन किसने की, हाइड्रोजन सल्फाइड ने। सो रिड्यूसिंग एजेंट इज हाइड्रोजन सल्फाइड। सो ऑल दीज आर इन रिएक्टेंट्स। सो नाउ स्टूडेंट्स, आई थिंक अब आपको क्लियर हो गया होगा कि रिडॉक्स रिएक्शन जो है वो क्या होती है और कैसे हमें सब्सटेंसेस को आइडेंटिफाई करना है। नाउ दिस इज ऑल अबाउट अवर डिफरेंट टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन। नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट पार्ट ऑफ दिस लेसन इज द कोरोजन। नाउ कोरोजन स्टूडेंट्स, आई थिंक यू माइट बी अवेयर ऑफ दिस प्रोसेस। नाउ व्हाट दिस प्रोसेस इज, इट इज द स्लो ईटिंग अवे ऑफ मेटल लेयर बाय लेयर व्हेन एक्सपोज टू मॉइस्ट एयर, व्हेन एक्सपोज टू एटमोस्फेरिक गैसेज लाइक हाइड्रोजन सल्फाइड, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर वेपर्स। कि जब भी मेटल जो है वो इन गैसेस के और वाटर वेपर के कंटेक्ट में आता है, तो धीरे धीरे वो मेटल्स खराब हो जाते हैं। जैसे आपने बड़ा कॉमनली आयरन देखा होगा, आयरन जो है उसके ऊपर रेडिश ब्राउन कलर की लेयर बन जाती है, धीरे धीरे उसके ऊपर ऐसे लगता है कि लेयर बाय लेयर जो है उसके छिलके से उतर रहे हैं। सो दैट इज द कोरोजन ऑफ आयरन, एंड कोरोजन ऑफ आयरन इज कॉल्ड एज द रस्टिंग। सो रस्टिंग इज द टर्म विच इज विद द कन्फाइंड टू द आयरन।
आयरन के क्रोजन को हम क्या कहते हैं, रस्टिंग। सो क्रोजन इज अ जनरल टर्म। सो व्हेन एवर मेटल रिएक्टिव मेटल कम्स इन कॉन्टेक्ट विद दीज एटमोस्फेरिक गैसेज अलॉन्ग विद द वाटर वेपर्स सो दे फॉर्म द मेटल ऑक्साइड्स आर कार्बोनेट्स, उसे हम क्या कहते हैं, क्रोजन। अब यहाँ पे हम अगर आयरन की अगर हम बात करते हैं, सो क्रोजन ऑफ आयरन जो मैंने आपको बताया कि इट इज द रस्टिंग, आप यहाँ पे देख सकते हो कि आयरन व्हेन इट कम्स इन कॉन्टेक्ट विद द ऑक्सीजन एंड वाटर इट गेट क्रोडेड, और क्रोजन पे वो बनाता क्या है, हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड दैट इज द रस्ट, रेडिश ब्राउन कलर की लेयर बन जाती है। अब आपके माइंड में यहाँ पे आ रहा होगा कि यहाँ पे एक्स क्या चीज है। सो स्टूडेंट्स जो डॉट करके एक्स एच टू एच टू वो लिखते हैं, तो वो मैंने आपको पहले भी बताया था कि दैट इज द वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। हमने इससे पहले डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस में वहां पे हमने डिकम्पोजिशन रिएक्शन में हमने लिखा था डिकम्पोजिशन ऑफ हाइड्रेटेड फेरस सल्फेट FeSO4.7H2O। सो डॉट करके जो वाटर है दैट इज द वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। सो यहाँ पे फिक्स्ड अमाउंट है वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन का दैट इज द 7। लेकिन रस्ट में जो है वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन का फिक्स अमाउंट नहीं है, इसलिए यहाँ पे क्या लिखा होता है, एक्स। सो व्हेन आयरन गेट एक्सपोज टू ऑक्सीजन एंड वाटर इट फॉर्म्स एक ऑक्साइड ऑफ इट दैट इज हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड, और उसे क्या कहते हैं हम, रस्ट। सो दिस इज हाउ द क्रोजन ऑफ आयरन और रस्टिंग ऑफ आयरन टेक्स प्लेस। नाउ स्टूडेंट्स हम ऐसे ही यहाँ पे हम देखते हैं कि कॉपर और सिल्वर की क्रोजन जो है वो कैसे होती है। अब अगर हम कॉपर की बात करते हैं, हमने आयरन की एग्जांपल की, अब कॉपर के ऊपर आप देखो कई बार तारों के ऊपर जो है उसकी कॉपर वायर्स के ऊपर ग्रीन कलर की लेयर आ जाती है। सो जैसे आयरन के ऊपर रेडिश ब्राउन कलर की लेयर आ जाती है रस्ट की, तो यहाँ पे क्रोजन जो कॉपर का है उसकी वजह से ग्रीन कलर की लेयर बन जाती है। अब होता क्या है कि कॉपर जो है इट रिएक्ट्स विद द कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन एंड वाटर मॉयस्ट एटमोस्फेरिक गैसेस, ये गैसेस और वाटर वेपर के साथ रिएक्ट करके ये बनाता क्या है, इट फॉर्म्स CuCO3, इट फॉर्म्स CuCO3 डॉट CuOH2। इट इज बेसिक कॉपर कार्बोनेट एंड इट इज ग्रीन इन कलर। सो कॉपर ने क्या किया, एयर की कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन और वाटर के साथ रिएक्ट करके ये अपनी उसने एक ग्रीन कलर की लेयर बना ली। सो दिस ग्रीन कलर लेयर इज द बेसिक कॉपर कार्बोनेट। तो इस तरह से कॉपर की जो है वो क्रोजन होती है। सिल्वर की एग्जाम्पल देखें, कई बार हम देखते हैं कि सिल्वर की चांदी की अंगूठियां या कड़े जो है वो काले हो जाते हैं। तो सिल्वर क्या करता है, इट रिएक्ट्स विद द हाइड्रोजन सल्फाइड गैस ऑफ द एयर। हाइड्रोजन सल्फाइड गैस के साथ रिएक्ट करके ये क्या बनाता है, ये बनाता है सिल्वर सल्फाइड और साथ में हाइड्रोजन गैस। सो यहां पे ये जो सिल्वर सल्फाइड बना इट इज ब्लैक इन कलर, इसका कलर क्या है, ब्लैक है। तो जैसे आयरन की क्रोजन आ गया रस्ट उसकी रेडिश ब्राउन कलर की, कॉपर की आ गया ग्रीन कलर का क्रोजन, और सिल्वर की जो है वो ब्लैक कलर की लेयर बन जाती है सिल्वर सल्फाइड की। सो इस तरह से डिफरेंट मेटल्स जो है वो क्या होते हैं, दे गेट क्रोडेड व्हेन दे गेट एक्सपोज्ड टू द एटमोस्फेरिक गैसेस अलॉन्ग विद वाटर, मीन मॉइस्ट एटमोस्फेरिक गैसेस। सो स्टूडेंट दिस इज द क्रोजन। अब हम क्रोजन की बात करें तो वी डू हैव डिफरेंट मेथड्स टू प्रिवेंट क्रोजन, कि हम कैसे क्रोजन से प्रोटेक्ट कर सकते हैं मेटल्स को। सो वी हैव डिफरेंट मेथड्स। फर्स्ट आ गया बाय पेंट। हम घरों में देखते हैं कि जितने भी हमारे पास आयरन आर्टिकल्स हैं उनके ऊपर हम पेंट कर देते हैं। पेंट क्या करता है कि जैसे आप यहाँ पे देखो कि आयरन सरफेस के ऊपर हमने ग्रीन कलर का यहाँ पे पेंट कर दिया, तो दिस पेंट एक्ट एज ए बैरियर, एक रुकावट का काम करेगा, एटमोस्फेरिक गैसेज या वाटर जो है वो मेटल के कॉन्टेक्ट में नहीं आ पाएंगे, तो एज ए रिजल्ट इट इज प्रोटेक्टेड फ्रॉम द क्रोजन। सेम इज द केस विद द ग्रीजिंग एंड ऑयलिंग, हम मशीनों को ग्रीस करते हैं ऑयल करते हैं, तो दे ऑल्सो एक्ट एज ए बैरियर, कि उनकी वजह से जो है वो मेटल जो है वो एटमोस्फेरिक गैसेस में कंटेक्ट में नहीं आता है, हेंस इट इज प्रोटेक्टेड। देन वी हैव गैल्वेनाइजेशन। गैल्वेनाइजेशन मींस इट इज द टर्म रिलेटेड विद द आयरन एंड जिंक। सो आयरन को क्या करते हैं, मोल्टन जिंक में डिप करते हैं, जिंक की आयरन के ऊपर कोटिंग आई थी, जिंक सेक्रीफाइज इटसेल्फ फॉर आयरन, तो आयरन को जिंक क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है फ्रॉम बीइंग कमिंग इन कॉन्टेक्ट विद द एटमोस्फेरिक गैसेस। एलॉयज हैं, एलॉय क्या होते हैं, इट इज अ होमोजेनियस मिक्सचर ऑफ टू और मोर मेटल्स और नॉन मेटल्स।
तो इनको मेटल्स या नॉन मेटल्स को पिघला के हम मिक्सचर बना लेते हैं, दैट इज कॉल्ड एज द एलॉय। सो एलॉय आर आल्सो क्रोजन रेजिस्टेंट। आप देखते हो ब्रिजेस देखते हैं हम, पाइप्स देखते हैं, तो अगर 100 100 50 50 साल पुराने पुल होते हैं तो वो उनपे क्रोजन नहीं लगती है। ऐसा क्यों? क्योंकि वो आयरन के नहीं है, वो स्टील के बने होते हैं। तो स्टील इज एन एलॉय ऑफ आयरन, निकल, क्रोमियम, स्टेनलेस स्टील बनाते हैं हम। तो उसमें क्या किया जाता है कि मेटल्स को मिक्स करके एलॉय बनाते हैं, एंड एलॉयज आर द क्रोजन रेजिस्टेंस। नाउ स्टूडेंट्स, हमने देखा कि क्रोजन जो है वो मेटल्स को नुकसान पहुंचाता है, लेकिन इट इज नॉट अ केस ऑलवेज। अब यहाँ पे हम देखें एनोडाइजिंग। अब यहाँ पे हम ये एक प्रोटेक्टिव, यहाँ पे पैसिव क्रोजन है जो हेल्पफुल है, एल्यूमिनियम को बचाता है। यूजली हम बाजार से कोई एल्यूमिनियम का बर्तन लेके आते हैं तो इट इज वेरी शाइनी इन अपियरेंस। कुछ दिनों के बाद यूज करने पे उसकी शाइननेस चली जाती है, लेकिन वो क्रोड नहीं होता है। अब ऐसा क्यों? क्योंकि एल्यूमिनियम क्या करता है, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके किसकी लेयर बना लेता है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड की। अब वो एल्यूमिनियम ऑक्साइड की लेयर आप यहाँ पे देखो कि इट एक्ट एज ए प्रोटेक्टिव शीट, वो एल्यूमिनियम को फर्दर क्रोड होने से रोकती है। तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड जो लेयर ऊपर बनी, सो इट एक्ट एज ए प्रोटेक्टिव शीट, और इसने एल्यूमिनियम को फर्दर क्रोडेड होने से रोक लिया। सो हियर क्रोजन इज बेनिफिशियल फॉर एल्यूमिनियम। सो स्टूडेंट्स, दिस इज ऑल अबाउट द क्रोजन एंड वेज टू प्रिवेंट द क्रोजन। आई होप दिस टॉपिक इज क्लियर टू यू। नो मूविंग टू द नेक्स्ट पार्ट, दैट इज द रैंसिडिटी। इट इज द लास्ट पार्ट ऑफ अवर लेसन। नो व्हाट रैंसिडिटी इज? इट इज द ऑक्सीडेशन ऑफ फैट्स और ऑयल्स इन फूड, रिजल्टिंग इन बैड स्मेल एंड बैड टेस्ट। कई बार हम कोई सब्जी बना के रख देते हैं, सुबह तक देखो अगर हम फ्रिज में नहीं बाहर रखा है तो उसमें स्मेल आना शुरू हो जाती है सुबह, उसका टेस्ट खराब हो जाता है, उसका टेक्सचर खराब हो जाता है। तो दैट, अब वो ऐसा हुआ क्यों? क्योंकि उसको हमने फ्राई करके रखा था, जो ऑयल में या फैट्स में, घी में, किसी में भी। तो दोज ऑयल आर फैट गेट ऑक्सीडाइज, उनकी ऑक्सीडेशन हो गई, दे रिएक्टेड विद ऑक्सीजन एंड रिजल्टिंग इन टू बैड स्मेल एंड बैड टेस्ट, दैट इज द रेंसिडिटी। अब रेंसिडिटी को हम रोक कैसे सकते हैं, फूड को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं? बाय वैक्यूम पैकिंग। क्योंकि जब ऑक्सीजन कॉन्टैक्ट में ही नहीं आएगी, एयर कॉन्टैक्ट में नहीं आएगी, तो फूड प्रोटेक्ट हो जाएगा। सेकेंड इज बाय एडिंग एंटी ऑक्सीडेंट्स। कई बार हम कुछ केमिकल्स लाइक बेंजाइल हाइड्रोक्सीटॉलवीन, अरवेंजाइल हाइड्रोक्सी एनिसोल, BHT एंड BHA, हम इनको ऐड करते हैं फूड में, जो है वो क्या करते हैं, वो फूड को प्रोटेक्ट करते हैं विदाउट मीन्स लूजिंग देयर न्यूट्रिशियस वैल्यू। कि इसमें ऐसा नहीं है कि उनकी न्यूट्रिशियस वैल्यू खत्म हो जाती है, जैसे BHT एंड BHA, दीज आर द कॉमनली एडेड, जो है हम कह सकते हैं एंटी ऑक्सीडेंट्स। तो ये फूड को प्रोटेक्ट करते हैं हमारे। इसके अलावा अगर हम बात करें तो जो नेक्स्ट जो आ गया वो आ गया रिप्लेसिंग एयर बाय नाइट्रोजन। अब यूजुअली हम चिप्स या कुरकुर के पैकेट देखते हैं, वो फ्लफी होते हैं, बड़े फूले हुए होते हैं, तो उनके बीच में क्या होती है, नाइट्रोजन भरी होती है, जिससे ऑक्सीडेशन को रोका जा सकता है। अब कई बार अगर हम उसमें पैकेट में प्रिक कर दें, उसकी हवा निकल जाए, फिर हम वो पैकेट को अगर हम उसमें से चिप्स खाएं तो उनका टेस्ट भी अच्छा नहीं होता, क्रिस्पी नहीं होती है। तो उसमें क्या हो गया कि नाइट्रोजन जो है वो निकल गई, अब वहां पे ऑक्सीजन एंटर कर गई और उसने क्या किया, उसमें फैट्स या ऑयल्स को ऑक्सीडाइज कर दिया। देन रेफ्रिजरेशन ऑफ द फूड स्टफ। अब रेफ्रिजरेशन से हम रेंसिडिटी को रोकते नहीं है, बल्कि थोड़ा सा डिले करते हैं। अब फ्रिज में फूड रखेंगे तो ऐसा तो नहीं है कि वो खराब नहीं होगा, 2 4 5 दिन के बाद वो खराब हो जाएगा। सो रेफ्रिजरेशन जो है, इट डिलेज द रेंसिडिटी। सो बाय ऑल दीज मेथड्स वी कैन प्रिवेंट द रेंसिडिटी। नाउ स्टूडेंट्स, दिस इज ऑल अबाउट दिस लेसन इन विच वी स्टडीड द केमिकल इक्वेशंस, हाउ टू बैलेंस केमिकल इक्वेशन, डिफरेंट टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस, एंड देन क्रोजन एंड रेंसिडिटी। नाउ स्टूडेंट्स, आई थिंक द होल लेसन इज क्लियर टू यू, एंड नाउ हियर वी हैव सम क्वेश्चंस फॉर सेल्फ प्रैक्टिस। आई वॉन्ट यू टू नोट ऑल दीज क्वेश्चंस ऑन योर नोटबुक्स, ऑल दीज स्टेटमेंट्स दैट रिएक्शन ऑन योर नोटबुक, एंड ट्राई टू राइट द बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन फॉर दीज रिएक्शंस। And I hope you will write proper reactions, proper equations, and get it checked by your teachers. Now, students, this is all about our very first lesson, that is chemical reactions and equations. I hope कि आपको ये सारा lesson जो है वो clear हो गया होगा, and I want you to go through the exercise, back exercise में आपके बहुत सारे practice में question दिए हैं first lesson के, like 5 5 6 7 8 question जो है, क्वेश्चन नंबर 5 6 7 एंड 8, वहां पे रिएक्शंस दिए हैं, यू नीड टू कन्वर्ट देम इनटू इक्वेशंस। तो आप वहां पे उनको प्रैक्टिस करिए ताकि ये और लेसन जो है आपके अच्छे से क्लियर हो जाए। सो विद दिस आवर फर्स्ट लेसन कम्स टू एन एंड, एंड इन आवर नेक्स्ट वीडियो वी विल स्टार्ट आवर नेक्स्ट लेसन।
Till then, thank you. Stay home, stay safe.